PN न्यूज 24/7 को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए गए लाल रंग के बटन को दबाएं। भाजपा के फायर ब्रांड नेता और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने एक बार फिर विवादित बयान दिया है। उन्होंने कहा कि मेरे गांव की मस्जिद में मंदिर से भी ज्यादा आवाज आती है। खुदा नींद की गोली भी खाकर सोया हो तो वो भी उठ जाए। आगे उन्होंने कहा कि देश में सांख्यिकी बदलाव रोकने के लिए कानून बनना चाहिए। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा कि भारत में लोकतंत्र भी तभी तक सुरक्षित है जब तक बहुसंख्यकों की आबादी है। बहुसंख्यक आबादी गिरेगी उस दिन लोकतंत्र भी खतरे में होगा। इसलिए देश की जनसांख्यिकी में हो रहे बदलाव को रोकने के लिए देश की जनसंख्या नियंत्रण के संबंध में कानून बनना चाहिए। सरोकार समिति द्वारा मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में राष्ट्रवाद के संकल्प से नव भारत की सिद्धि विषय पर व्याख्यान देते हुए सिंह ने कहा, मैं कहना चाहता हूं कि भारत में जमहूरियत भी तब तक है और लोकतंत्र भी तभी तक सुरक्षित है जब तक बहुसंख्यकों की आबादी है। जिस दिन बहुसंख्यकों की आबादी गिरेगी उस दिन लोकतंत्र भी, मैं तो कहता हूं विकास और सामाजिक समरसता दोनों खतरे में होंगे। उन्होंने कहा, देश में जनसांख्यिकी बदलाव हो रहा है। उत्तर प्रदेश, असम, पश्चिम बंगाल, केरल और अन्य राज्यों सहित देश के 54 जिलों में हिंदू आबादी गिर गई है और ये जिले मुस्लिम बहुसंख्यक हो गए हैं। जनसांख्यिकी बदलाव भारत की एकता और अखंडता के लिए खतरा बन रहा है। इसलिए आबादी नियंत्रण के संबंध में देश में एक कानून बनना चाहिए जो सभी धर्मों के लोगों पर एक समान रूप से लागू हो। गिरिराज सिंह ने दावा किया, मैं चुनौती और जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ कि देश में जहाँ जहाँ हिंदुओं की आबादी गिरी है वहाँ वहाँ सामाजिक समरसता कम हुई है और राष्ट्रवाद कमजोर हो रहा है। राष्ट्रवाद के लिए जनसांख्यिकी बदलाव घातक है और इससे निपटने के लिए गांव-गांव से आवाज उठनी चाहिए। उन्होंने कहा कि आज देश की जनसांख्यिकी बदल गई है। आजादी के वक्त विभाजन के समय 1947 में पाकिस्तान के हिस्से आए भूभाग पर 22% हिंदू आबादी थी, जो अब वहां मात्र 1% रह गई है। इसके उलट भारत में आबादी के वक्त 90% हिंदू थे और मुस्लिम 8% थे, लेकिन अब भारत में मुस्लिम आबादी 8% से बढ़कर 22% हो गई है और हिंदू आबादी 90% से घटकर 72% हो गई है। उन्होंने कहा कि देश में बढ़ती जनसंख्या सरकार की चिंता तो है, लेकिन यह आपकी भी चिंता होनी चाहिए क्योंकि इसके कारण देश में किया जा रहा विकास और रोजगार दिखाई नहीं देता है। सिंह ने दावा किया, अगर नेहरू देश के प्रधानमंत्री नहीं होते और पटेल होते तो आज पाक अधिकृत कश्मीर यानी POK भारत का अंग होता और आज फारूक अब्दुल्ला जैसे लोग नहीं होते जो ये कहते कि कश्मीर किसी के बाप का नहीं। शुक्र मनाओ कि यह भारत है। यदि पाकिस्तान में तुम बोलते यानी फारूक अब्दुल्ला ये बयान पाकिस्तान में देता तो उसकी जीभ काट ली जाती। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र का नंगा सच है जो राष्ट्रवाद पर भी विवाद खड़ा करते हैं। यहाँ राष्ट्रवाद की परिभाषा राजनीतिक दलों के हिसाब से अलग अलग हो गई है। फारूक अब्दुल्ला का राष्ट्रवाद अलग है, वे खाएगा यहाँ का और गाएगा पाकिस्तान का, और कांग्रेस को राष्ट्रवाद की कल्पना का पता ही नहीं है। उन्होंने कहा, राष्ट्रवाद के साथ देश प्रेम देशभक्ति भी आती है, दोनों का कहीं न कहीं मिलन है। अंग्रेजी में इसे नेशनलिज्म कहते हैं और उर्दू में इसे कौमियत कहते हैं। इंसाइक्लोपीडिया ऑफ इस्लामिक में कौम शब्द का अर्थ राष्ट्र से नहीं होता है। कौम शब्द का प्रयोग एक वंशानुक्रम है, यानी इस्लाम में राष्ट्रवाद की कल्पना नहीं के बराबर है। शायद मेरी इस बात से कुछ लोग सहमत नहीं होंगे। PN न्यूज 24/7 को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए गए लाल रंग के बटन को दबाएं।